जिस भाई काम करना होगा, हेल्पर काम खाली है, 12,000 रुपया देता है सैलरी। एल&टी कंपनी है, खाना पीना 12,000 में, 12 घंटा ड्यूटी है, खाना पीना मिलर पर रहना है। मिलर देख 12 घंटा ड्यूटी है, 12,000 में खाना पीना है, उसी में 12 घंटा ड्यूटी है। हेल्पर 8-10 हेल्पर का जरूरी है। सभी गाड़ी देखिए हेल्पर का जरूरी है। ये देखिए एक हेल्पर है, बस 10-12 गाड़ी में एक हेल्पर है। सेफ्टी देती है कंपनी, पूरा अपना सेफ्टी से रहना है। 12 घंटा ड्यूटी है। जिस भाई के काम करना होगा तो कमेंट करके बतलाइए। ये सब गाड़ियाँ है, सब भाई के अथी है, काम के जरूरी होगा तो इस कमेंट करके बतलाइए। मिलर है, इसी पर 12 घंटा ड्यूटी करना है।